हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कोनिल-डी सिरप पर, जो खांसी जुकाम और गले की खराश में बहुत ही ज़्यादा असरदार है। दोस्तों, अगर आपकी खांसी रुक नहीं रही है, गले में खराश है, सर्दी जुकाम ने आपको परेशान कर रखा है, तो आपको मायूस होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कोनिल-डी सिरप बहुत अच्छे तरीके से काम करता है और ये आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। लेकिन याद रहे, डॉक्टर की सलाह के बगैर बिल्कुल भी यूज़ ना करें। वीडियो पसंद आई हो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें।